छींक के बारे में हमारे यहाँ मशहूर है कि छींक देने वाला इंसान खुशकिस्मत होता है। जापानी लोगों के मुताबिक अगर एक दफ़ा छींक आए तो इसका मतलब यह है कि कोई आपके बारे में अच्छी बातें कर रहा है। अगर 2 या ज़्यादा दफ़ा छींक आए तो इसका मतलब कोई आपके बारे में बुरी बातें कर रहा है। यूरोपियन लोगों के मुताबिक जब छींक आती है तो उस वक्त चंद सेकंड्स के लिए जिस्म से रूह बाहर निकल जाती है, फिर गॉड ब्लेस यू कहने से रूह वापस जिस्म में आ जाती है। स्कॉटिश कल्चर के मुताबिक नए पैदा होने वाले बच्चे के अंदर जिन होता है। जब वो बच्चा पहली बार छींकता है तो वो जिन उसके जिस्म से बाहर निकल जाता है। ये तो थी पुरानी बातें। आइए साइंसी वजूहात मालूम करते हैं कि आखिर ऐसा क्या होता है जिससे छींक आती है।